एक तोता इस सूखे में एक पेड़ पर रहता था। जंगल में बारिश होने वाली थी। तोता मिट्टी के बहुत सारे बर्तन बनाना शुरू करता है और बर्तन तैयार हो जाते हैं। फिर तोता आसमान की ओर देखता है। तभी अचानक तेज बारिश होने लगती है और सारे बर्तन पानी से भर जाते हैं। फिर तोता मजे से पानी पीता है और बहुत से जानवर भी वहीं पानी पीकर अपनी प्यास बुझाते हैं। फिर तोता पूरे जंगल में पेड़ लगाता है और उन्हीं बर्तनों से पेड़ों को पानी देता है। सारा जंगल हरा भरा हो जाता है, लेकिन तोता रोने लगता है। फिर कहता है, लाइक और सब्सक्राइब मत करना।